डे 4 आज की हार्वेस्ट है ये। नर्सरी विज़िट करा था मैं, कुछ तो भी लूँगा बोल के, तो समझने नहीं आया नर्सरी पे। अब अपन बजीज को दाना डालेंगे। बजीज दाना बहुत ज़्यादा वेस्ट करते हैं, तो इसको साफ़ करने का एक देसी जुगाड़ है। देखिए मैं कैसा साफ़ कर रहा हूँ इसको। अपन एक छन्नी में डाल लेना, ये पूरा डाल लेने के बाद इसको हिला के फूकना, ऊपर के छिलके निकल जाते इसमें से। तो ये एक देसी जुगाड़ है, ये आप लोग का भी करिए। और मैं बजिस को क्या डालता हूँ ब्रीडिंग के लिए, नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा मैं। थैंक यू।